एक ऐसा बर्ड जो सीधे आपकी आंखों में देखकर आपका दिल पढ़ लेता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं शोबिल स्टॉक की, एक रियर और मिस्टीरियस बर्ड जो अफ्रीका के स्वैम्प में मिलता है। इसकी हाइट 4 फीट से ज़्यादा होती है और इसकी बैक का शेप एक बड़े शो जैसा होता है। इसकी आवाज़ गन के फायरिंग से निकलती है। लोग कहते हैं इसका स्टेयर इतना पावरफुल होता है, लगता है जैसे प्रीहिस्टोरिक क्रिएचर जिंदा हो गया हो। तो बताओ, अगर आप जंगल में इसके सामने आ जाएं, क्या आप इसकी आंखों में देख पाएंगे? ऐसे ही और मिस्टीरियस क्रिएचर्स के बारे में आपको जानना है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है।